अरे पिंकी कहाँ हो? जल्दी उठो, ये देखो बाहर जंगली भेड़ियों की झुंड आई है जो सबको काट कर जोम्बी बना दे रही है और वो सब जोम्बी बनकर हमारी गाड़ी की ओर ही आ रहे हैं। अरे नहीं, जिसका डर था वही हुआ। अभी तो चिंकी और छोटू भी स्कूल से पढ़कर नहीं आए हैं। अरे पिंकी वो सब छोड़ो, मैं कुछ करता हूँ। पहले तुम जाकर सारे खिड़कियों और दरवाजे को अच्छे से लॉक कर दो। ठीक है जी, जैसा आप कहें। यार ना जाने ये मेरे परिवार को किसकी नजर लग गई है कि कहीं भी चैन से रहने को नहीं मिलता। कहीं आंधियों का कहर तो कहीं बारिश की बाढ़ ने हमारा जीना हराम करके रखा है। अरे नहीं लगता है, गाड़ी का तेल खत्म होने वाला है। ऐसा करो गाड़ी को लेकर चलो, मैं कुछ करता हूँ। दोस्तों प्लीज मेरे इस गरीब परिवार के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर देना।